हाय, मैं हूँ आर्या और मैं कार्टून्स बनाता। एक दिन जब ऐसे ही घूम रहा था तो मुझे कुछ मिला और वो देख के मैं पूरा पागल हो गया। फिर क्या, मैंने वो घर लाया और उस रात मेरे साथ कुछ अजीब हुआ। अगले दिन जब मैं उठा तो मैं आर्या द कार्टूनिस्ट नहीं, कुछ और बन गया था। आई हैड सुपर पावर्स। अब पावर्स की बात करें तो सुपर स्पीड, सुपर सेंसिटिव हियरिंग। शर्मा जी के बेटे को 98% मिला है और हमारा लड़का ये तो सिर्फ कार्टून्स बनाता रहता है। और उसके साथ साथ मच्छी खाने का तलब। आई नो इट्स वियर्ड, पर अब मैं एक बिल्ला हूँ। पर बिना ग्लव्स के ये बिल्ला कर क्या सकता है? इसीलिए मैंने एक ऐसा ग्लव्स बनाया जिससे मेरे कैट सेंसेस टिंगल करते ही फिर मैं तैयार हुआ विथ माई कॉस्ट्यूम, जो कि सुपर सूट बिल्कुल भी नहीं लगता। एंड आई एम ऑल सेट। आर्या से कोई है, हेल्प हेल्प। ब्लैक कैट बन।